खांसी का सबसे त्वरित और आसान इलाज। आप खांसी के लिए एक सेंधा नमक की 50 से 100 ग्राम की एक डली लीजिए और उस डली को चिमटे में पकड़कर गैस पर गर्म कीजिए। जब वो लाल हो जाए तो उसे 1 कप पानी में डाल दीजिए और तुरंत उस पानी को जैसे है ऐसा ही पी जाएं। ऐसा 2-3 दिन तक रात में करें। खांसी साधारण हो, मलगमी हो, आवाज़ वाली हो, किसी भी तरह की, 2-3 दिन में बिल्कुल ठीक।